वेलकम टू शॉप्स। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक इलेक्ट्रिक केटल जो है आपके पास पिगन कंपनी की इलेक्ट्रिक केटल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हैशटैग बेस्ट सेलर है इन इलेक्ट्रिक केटल्स में और 58% का आपके पास इसके ऊपर ऑफ है और ये आपको 530 रुपए में अवेलेबल हो जाएगी। तो यहाँ पर आप इसको सैंपल देख सकते हैं, कुछ ऐसे आपको ये अवेलेबल हो जाएगी पिगन कंपनी की। और आपको यहाँ पर देख सकते हैं ये आपके लिए जो डेली यूज हॉस्टल वगैरह में रहते हैं वहाँ पर मैगी वगैरह बनाने के लिए या पानी गर्म करने के लिए जल्द के लिए इलेक्ट्रिक केटल आपको अवेलेबल है और बेस्ट कंपनी का प्रोडक्ट है। आप 530 रुपए में आपको अवेलेबल हो जाएगा और इसका लिंक आपको कहाँ पर मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इंस्टाग्राम पर आपको स्टोरी और हाईलाइट में जे मिल जाएगा, वहां पर आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और ऐसे ही डिस्काउंट से रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए।